क्या आप भी मुख्तलिफ खांसी के सिरप ट्राई कर चुके हैं मगर कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा? तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ 2 सिंपल हैक जो कि आप आज ही घर पर ट्राई कर सकते हैं। नंबर 1, एंटी एलर्जी का इस्तेमाल करें। ये आपके गले को डिसेंसिटाइज़ करेगी और कफ रिफ्लेक्स को ट्रिगर होने से बचाएगी। नंबर 2, दिन में कम से कम 3 मरतबा नेबुलाइज़र से भाप लें और खाने-पीने में नीम गर्म पानी का इस्तेमाल करें और ऑयली और फ्राइड चीज़ों से परहेज़ करें। अगर आप जानना चाहते हैं कि खांसी कफ सिरप से रेजिस्टेंट क्यों हो चुकी है, तो इसके लिए फुल वीडियो मेरे चैनल पर देखें।